नंबर 1, केचुआ अगर 2 टुकड़ों में कट जाए तो जिंदा रह सकता है। फैक्ट नंबर 2, कंगारू उल्टा नहीं चल सकते। फैक्ट नंबर 3, उल्लू नीली रंग को नहीं देख सकते। फैक्ट नंबर 4, चमगादड़ एकमात्र स्तनधारी है जो उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 5, मधुमक्खी की 5 आंखें होती हैं। फैक्ट नंबर 6, हाथी कभी कूद नहीं सकता। फैक्ट नंबर 7, ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है। फैक्ट नंबर 8, मेढक अपनी त्वचा से भी सांस लेता है। फैक्ट नंबर 9, ऊंट बिना पानी के हफ्तों तक रह सकता है। फैक्ट नंबर 10, मगरमच्छ का दिल 4 चेंबर वाला होता है।